الله الذي نجانا والصلاة والسلام على سيد الرسل وأفضل الرسل وأجمل الرسل وخاتم النبيين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وناديناه أن يا إبراهيم قد صدقت الرؤيا إنا كذلك نجزي المحسنين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد محترم بھائیوں دوستوں بزرگوں کائنات کے خالق اور مالک کا بے حد احسان ہے کرم ہے فضل ہے جس کی خاص عنایت اور فضل سے ہم یہاں اس کے گھر میں ایک اہم فریضے کی ادائیگی کے لیے ابتدا میں ہی موجود ہیں کہہ دو الحمدللہ ہر نیکی اخلاص کے ساتھ اللہ تعالیٰ کے دربار میں قبول ہوتی ہے جس قدر نیکی کرنے والے میں اخلاص ہوتا ہے اس قدر اللہ کے ہاں اس نیکی کی قدر و منزلت ہوتی ہے
आने वाले दिन माली इबादतों का बहुत बड़ा एक दिन, जिन दिनों में अल्लाह ताला के नाम पर महबूब माल कुर्बान करने जा रहे हैं अहले ईमान, जो जितनी मोहब्बत और जितने इखलास से अपने माल को कुर्बान करेगा उसकी देखी अल्लाह के दरबार में उतनी ही ज्यादा मकबूल और मबरूर होगी। कुछ बदनसीब ऐसे भी होंगे जो अपनी तरफ से नेकी तो करेंगे लेकिन वो नेकी अल्लाह के दरबार में नेकी नहीं बनेगी। सैयदना इब्राहिम अला नबीना अलैहि सलातु वस्सलाम जब जालिम बादशाह के दरबार में पेश किया गया तो जालिम बादशाह नमरूद इब्राहिम अला नबीना अलैहि सलातु वस्सलाम के दलाइल के सामने बोल नहीं सका। जब कोई झूठा होता है तो झूठे की एक सिफ्त यह होती है कि वो फौरन इल्मी मुकाबला तो कर नहीं सकता तो वो लड़ाई पे उतर आता है। उसने अपने दरबारियों को अपने फौजियों को हुक्म दिया कि एक चिखा जलाओ और इतनी तगड़ी चिखा जलाओ कि जिसमें इब्राहिम को फेंकें और एक दो सेकंड के अंदर वो जलकर भस्म हो जाए ताकि देखने वालों को भी इबरत हो और इब्राहिम की कोई बात ना करे, इब्राहिम के बताई हुई बात पर कोई अमल ना करे। लेकिन वो ये भूल गया कि तू जहां और जिस शख्स पर अपनी ताकत को आजमाना चाहता है वो तो उसकी बात करता है जो सारी कायनात का खालिक और मालिक है, जो हकीकी बादशाह है। एक चाल तू चल रहा है तो एक चाल वो अल्लाह चल रहा है। वल्लाहु खैरुल माकिरीन, अल्लाह से बेहतर है कोई चाल चलने वाला? उसकी चाल सबसे आला, उसकी चाल सबसे बेहतर चाल है। चीखा जला दी गई, सैयदना इब्राहिम अला नबीना अलैहि सलातु वस्सलाम को जब वो बनाया हुआ चीकू उसमें डालकर खींच लिया गया ना, अब यहां से छोड़ेंगे तो इब्राहिम सीधा आग के अंदर जाएंगे, तो हजरत जिब्रील अमीन आए और सलाम अर्ज किया और कहने लगे ऐ अल्लाह के पैगंबर, हम अल्लाह से पूछ के आए हैं, ये पानी का फरिश्ता है, ये हवा का फरिश्ता है, आप हुक्म दें तो पानी का फरिश्ता इतनी बारिश बरसा दे कि आग बिल्कुल ठंडी हो जाए, और अगर उसको हुक्म दें तो इतनी तेज हवा चलाए कि पूरी की पूरी चीखा यहां से उठा के समंदर में फेंक दी जाए। आपने फरमाया तुम्हें पता है मैं किसके नाम पे आग में फेंका जा रहा हूं? अल्लाह। और पता है तुम्हें, जानते हो, जिसके नाम पर मैं आग में फेंका जा रहा हूं वो देख रहा है। बचाना हो उसे आप बचावेगा, मैनू तुहाडी मदद की लोड़ नहीं।
شکل میں جب موت سامنے نظر آ رہی تھی اور وہ اس کے اندر ڈال کر چھکو میں اسے کھینچ بھی لیا گیا، اب صرف وہاں سے چھوڑنا ہے، اور ابراہیم نے آگ میں جا چلے جاؤ، تمہاری مدد کی ضرورت ہے نہیں، بچانا ہوا تو کون بچائے گا؟ اور بچانے والا، اگر اس کو یہی منظور ہے تو میں اس کے لیے تیار ہوں، اگر یہ نہیں منظور، مجھے بچانا مقصود ہے تو وہ خود بچائے گا، تمہاری ضرورت مجھے کوئی نہیں، تمہاری ضرورت ہمیں تو موت بھی نظر نہیں آتی، چھوٹی سی تکلیف ہوتی ہے، لے یار علی دا نات ڈبی ہوئی تر جاؤ گی، اسی نظماں نعتاں تے شعراں دے پیچھے لگ پئے ہے جی، عبدالحق تے بیڑے تک بری بری امام بری، میری کھوٹی قسمت کرو کھری، شہراں وچوں شہر انوکھا جس دا نام وہاڑی، میں ڈبدی جاندی ساں میرے مرشد پھڑ کے تاری، میں ڈبدی، او مرشد پہ تار دینا، کسے نو فلانا پیا تار دے، کسے نو فلانا پیا تار دے، ابراہیم کی ملت یہ ہے کہ سامنے موت نظر آ رہی ہے لیکن اپنے رب پر توکل ایسا ہے، ایمان اور یقین ایسا ہے، آنے والا سید الملائکہ اور کہہ رہا خدا سے پوچھ کے آیا ہوں، ابراہیم نے کہا مجھے تمہاری مدد کی ضرورت نہیں، تمہاری مدد نہیں چاہیے، بچانا ہوا تو وہ بچائے، اللہ نے پھر بچایا کہ نہیں، یا نار کونی بردوں و سلامن علی ابراہیم، او آگ تیری فطرت تو ہے جلانا لیکن خیال کرنا میرا ابراہیم آ رہا ہے، بردوں و سلامہ ٹھنڈی ہو جا، اتنی ٹھنڈی بھی نہ ہونا کہ میرے ابراہیم کو ٹھنڈ لگنے لگ جائے، گرم بھی نہ ہونا، سلامتی والی ہو جا، اور میں کہتا ہوں اگر فرشتے کو حکم دے بھی دیتے، لوگ کہتے بارش کا موسم تھا بارش آ گئی، ہوا کا موسم تھا آندھی آ گئی، معجزہ نہ ہوتا، عجیب نہ ہوتا، رب کی قدرت نہ لوگ سمجھتے، لیکن ابراہیم نے اپنے رب پر ایمان رکھ کے ان کو واپس کیا، اللہ نے ایسا بچایا کہ دیکھنے والے بھی دنگ رہ گئے، ہاں کہ جس اگ دے اتوں پرندہ نہیں ننگ سکدا، او دے وچ بیٹھا ابراہیم کتنا پرسکون ہے، سبحان اللہ سبحان اللہ، پانی دے پیا، سبحان اللہ، او دے وچ بیٹھا ابراہیم کتنا پرسکون، یہ کتوں پر گلے ہونا ہے، ٹوٹی تے ٹھنڈا ہے، تیرے ہاتھ نال گرم ہو جاندا، اللہ اللہ، حضرت ابراہیم نے بات نہیں مانی اور اللہ تعالی نے اعلان کر دیا، یا نار کونی بردوں و سلامن علی ابراہیم، سبحان اللہ، تے جدوں پھر آگ جو نکلے نا، تے ہون چلے نے، تے ٹردیاں ٹردیاں دعا پہ کردے نے، تے کی آندے نے، پیغمبر خدا دا، نبی خدا دا، ٹردے پہ جاندے نے، تے کی آندے جاندے نے، رب حبلی من الصالحین، سبحان اللہ، رب حبلی من الصالحین، او میرا اللہ، او میرا پروردگار، او میرا پالنہار، او میرا اللہ، او میرا پالنہار، حبلی رب حبلی من الصالحین،
अल्लाह मेनू पुत्र दे ते नेक साले, तेरे पुत्र दे दे नेक साले दे दे। अल्लाह ताला फरमाते ने जेड़े वेले मेरे कोलू मंगिया सू मेरे कोलू किदे कोलू ओ किदे कोलू ओ किदे कोलू किदे कोलू अल्लाह को पुत्र मंगिया सू किदे कोलू अल्लाह को। मालूम होया जितने मर्जी परेशानियां आ जान औलाद किदे कोलू मंगनी चाहिए अल्लाह को, किसे और कोलू गिटका दम करा के नहीं रखानी है, खजूरा दम करा के गिटका दम करा के। जमाना तालिब इल्मी में मैंने पहले भी ये बात एक मरतबा सुनाई, रहीम यार खान के साथ एक आगे दरबार था, अब भी है, बेरी माँ, बेरी माँ का दरबार, इधर बेरी माँ का। हम तालिब इल्म थे उस वक्त, 10-12 रुपए का रिक्शा हमने करवाया जुमेरात को, आओ यार चलिए जरा बेरी माँ के दर्शन तो करके आई। उत्थे असीं जिहड़े वेले पहुंचे ना मैनूं अज वी याद है, वह बेरी का दरखत सी बड़ा पुराना, तो कोई औरतां झोली खोल के उत्थे बैठियां तो कोई वाल नंगे छड़ के, तो एक नूं तो वेख्या वह वालां नाल सफाई भी करे थलों वालां नाल, वह तो बाबा जिहा सी रंग रंगीना कुरता तो गानियां शानियां तस्बियां पाईयां। मैं उन्होंने आख्या बजुर्गो ये की चक्कर है, उस आख्या बेरी माँ थले मन्नत मन के बैठिया ने, जिदी झोलीए च एक पत्ता डिगा बेरी माँ का उहदे अल होवेगी एक धी, तो जिदी झोलीए च डिगा बेर उहदे अल होवेगा पुत्र। तो मैनू कुदरती उस टाइम ही ना मैं उन्होंने आख छड़िया फिर बधी, मैं क्या बजुर्गो जे नेरी चले तो पूरा टाण ही एक दी झोलीए च डिग जाए, 200 पत्ता को 250 बेर है। उन्हें मेरे अल बड़े गुस्से नाल वेख्या, असीं उत्थों नस गए, ज्यादा ने मछंदर इन्हां दे ते एवें सानूं कितरे मार कुटी ना छड़ा। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊ, पैगंबर खुदा दा नबी खुदा दा जद्दो लंबिया, नबियां दा दादा, हजारों पैगंबर इब्राहिम अला नबी अलैहि सलातो वसलाम की औलाद से पैदा हुए, लेकिन औलाद की जरूरत महसूस हुई तो किससे मांगी, जो पैगंबर औलाद खुदा को रुपया मंगता है, हैं तो तेनू टीटू को कितों लभेगा या शीटू को कितों लभेगा। रब हबली मिन सालिहीन, ओ मेरा अल्लाह, ओ मेरा रब, ओ सारी कायनात दियां लोड़ा पूरियां करन वाला, हबली मिन सालिहीन, अल्लाह मुझे एक बेटा अता कर। अल्लाह फरमाता है फबशरना हो, फबशरना हो बेगुलामिन हलीम, फबशरना हो बेगुलामिन हलीम, फबशरना हो बेगुलामिन हलीम, हलीम बुर्दबार, बुर्दबार चुकन्ना होशियार, हर वक्त मनन वाला, आजजी वाला। हमने उसको बेटा अता करने की खुशखबरी दे दी, बेटा हो गया। कदम कदम ते आजमाइशे, कदम कदम ते आजमाइशे, कदम कदम ते आजमाइशे, अल्लाह हो अल्लाह। कुरान कहता है बारीकिए जाइए ते बड़िया और भी बड़िया आजमाइशा ने। इब्राहिम नू हुक्म होया कि पुत्र नू लै, इहदी मां नू भी नाल लै, ते ओ टुरदा जा ते टुरदा जा ते टुरदा जा, जिथे सफेद जगह उभरी हुई नजर आवे उथे छड आवी ना, ते छड के वापस मुड़ना ही, परत के वेखना नहीं, ते ओ मक्का बैतुल्ला दी जगह ते छोड़ के ते वापस आ गए। माई साहब पहला पिछा दे बड़िया भजियां,
है कि कोई गलती हो गई है हजूर साढ़े को, कोई नाराजगी है, कोई गलती है, लेकिन हजरत इब्राहिम बोलते नहीं। अखीरी माई साहब आखिया खुदा का हुक्म तो नहीं, तो फिर आसमान नाल वेखियो ने अल्लाह क्या सिर्फ नाम आखन की इजाजत है, तो आखन लगे नाम हाँ अल्लाह का हुक्म। तो माई अरी भी पिछा हो गए, इब्राहिम की बीवी थी पिछा हट गई, आखन लगी जे खुदा का हुक्म है तो फिर सानू तेरी भी लोड़ कोई नहीं, फिर सानू बचावन अल्लाह तो वो ही है जिदे हुक्म नाल सानू इत्थे छड़ चलना। खीर हर्चा बादा बाद अंजाम कार, जेड़े वेले वो बच्चा होया इस्माइल नसन भजन की उम्र च है, दौड़न की उम्र च 7-8-10 साल का बच्चा होया, कुरान बड़ा अजीब नक्शा खिंचदा है, फलम्मा बलागा माउसाया, जेड़े वेले दौड़न भजन की उम्र ते पहुंचया उस वेले तगड़ी आजमाइश आ गई, ये आ गई तगड़ी आजमाइश, तगड़ी आजमाइश किवें आ गई, किवें तगड़ी आजमाइश आ गई, हजरत इब्राहिम सुते पे ने ते ख्वाब च वेंदे ने पे, रब दे हुक्मा नाल मैं अपने पुत्र इस्माइल नू ज़िबा पिया करना अल्लाह दे नाते। नबी का ख्वाब भी वही हुंदा, पैगंबर का ख्वाब आम बंदियां दी ख्वाबा अर्थ नहीं ना हुंदा, नबी का ख्वाब भी सच्चा हुंदा, वही हुंदा, अल्लाह का पैगाम हुंदा उहदे च। हजरत इब्राहिम ने ख्वाब गया ते सवेरे उस ख्वाब नू अजीब ख्वाब है, खुदा दा हुक्म है, मैं अपने लखते जिगर नू केड़े नू और जिन्नू खुदा कोलू मंगे है, रो रो के मंगे है, ते बड़ा प्यारा पुत्र ओनू अल्लाह दी राह उते अल्लाह दे नां उते ज़िबा प्या करना वा, कुर्बान प्या करना वा, ज़िबा प्या करना, कुर्बान प्या करना, ते दिल विच ख्याल आया पुत्र नाल मशवरा ते करा, अपना ख्वाब अपने पुत्र नू दसा ते सही, हुरे समझदा के नहीं, अगू की आखेगा, रिएक्ट की करेगा, मैं कल्ले दी गल होवे ते मैं अपना आप कुर्बान कर देवा, कुर्बानी किसे और दी है, जी पुत्र पावे मेरा है, लेकिन छुरी ते उदे गले उते चलनी है, ओनू पुछते लवा, अल्लाह को अल्लाह कुरान ते पहले ही कह दिता के जी ए जड़ा पुत्र है आम पुत्र नहीं, हलीम है, बुरदबार है। जड़े वेले हजरत इब्राहिम ने तज़करा कीता, अपने पुत्र नाल ख्वाब बयान कीता, की आखन लगे, आखन लगे ओ मेरा पुत्र या बुनैया इन्नी अरा फिल मनामे, इन्नी अरा फिल मनामे, इन्नी अरा फिल मनामे अन्नी अज़बाहू का, ओ मेरा बचड़ा, ओ मेरा इस्माइल तू मेनू डाडा प्यारा है, मेरिया अखा दी रौनक है, ओ इस्माइल मैं ख्वाब वेखिए ते ख्वाब चू हुक्म पाके मैं ख्वाब प्या वेना, अन्नी अज़बाहू का मैं तेनू ज़िबा प्या करना, मैं खुदा दा पैगंबर हाँ, ते खुदा दे पैगंबर दा ख्वाब भी हकीकत होंदा है, अल्लाह दे नबी दा ख्वाब वही होंदा है, अल्लाह दे नबी दा ख्वाब सच्चा होंदा है, मैं ते हुक्म पाया, मैं उदे विच वेखिया, मैं तेनू ज़िबा प्या करना, ओ मेरा बचड़ा, फंजुर माजा तरा, तू दस सोच के तेरा की इरादा है, सोच के दस ले, फंजुर
माजा तरा, सोच के दस तेरा इरादा की है। मैं ते ऐ ख्वाब वेखे, मैं ते ऐ ख्वाब वेख बैठा। तू दस मेरा पुत्र, सोच लै, समझ लै, फिर सोच लै, सोच के दस तेरा इरादा की है। अल्लाह अल्लाह, ना सोचियो सू, ना समझियो सू, ना कोई लम्हा लियो सू, ना कोई लम्हा मंगियो सू। काला ओना पैरां ते खलो के आंदा है, या अबती, ए मेरे अब्बा, इफ़ाल मा तुमर, जेड़ा हुक्म अल्लाह ने तेनू दिता है कर छड़। एदे विच को पुछण दी लोड़ है? एदे विच भी को पुछण दी लोड़ है? हुक्म खुदा देवे ते अब्बा तू मैनू पिया पुछना है, हैं? कर छड़ तू जेड़ा हुक्म मिले ही खुदा दा। मेरे अल्लो ना परेशान होवियो, साता जी दुनी इंशाअल्लाह मा साबरी, साता जी दुनी इंशाअल्लाह मा साबरीन। परेशान ना होवियो, रही मेरी गल ते इंशाअल्लाह मैनू सबर करन वालियां विचों ही पाओगे। मैनू बेसबरा नहीं पान लगे तुसी। औलाद नेक औलाद, साले औलाद, हैं? अजमायश ही सही, लेकिन उस वक्त तक ते नहीं ना पता, ना प्यो नू पता अजमायश है, ना पुत्र नू पता अजमायश। अल्लाह अल्लाह, अल्लाह कोलो जिदो भी औलाद मंगो ते नेक ते साले औलाद मंगो। हाँ, सिर्फ इन्ना ना आखो या अल्लाह जोड़ी रला, सिर्फ जोड़ियां ना रलाओ, दुआ मंगो या अल्लाह नेक ते साले औलाद अता फरमाए, नेक ते साले औलाद अता फरमाए। इते ते जायज हकूक मां प्यो दे, जायज हकूक मां प्यो दे। चार पांच दिन पहले मेरे को मदरसे विच एक प्यो आया है, हुण चार पांच दिन पहले, ते मैनू आखन लगा कि मैं बड़ा परेशान हाँ, बड़े ही दुखी हाँ, बड़ा ही परेशान हाँ, ते शक्लों भी बड़ा ही परेशान पिया लगे। मैं क्या होया की जे आके कल मुंडे नाल मूँह मारी हुई है ते उन्हें मैनू चंड कड मारी, अपने पुत्र नू पिया के ये मूँह मारी हुई है पुत्र नाल ते उन्हें मैनू चंड मार दिती है, ते मैं बाकी पुत्रां नाल भी अखां नहीं पिया मिला सकदा, घर भी जान लगे हाँ, परेशान पिया होना, दुखी पिया होना। ए हालात ने अज कल औलाद दे, कदी कोई सोच नहीं सी सकदा मां प्यो दे अगे बोलना, कोई सोच नहीं सी सकदा, अपने बाप दी अख च अख पा के गल करना गुस्ताखी है, प्यो दी शकल नू वेख के ओदे अगे बोलना गुस्ताखी है। कुरान दी नस ते अल्लाह दा हुक्म है आखे के खबरदार तलख लहजे दे अंदर भी अपने मां प्यो नाल गल ना करी। वला तनहर हो मां, हैं? ओ जेड़े लहजे दे अंदर रत्ती बराबर तलखी होवे, तलखी उस लहजे च भी मां प्यो नाल गल करना हराम है। इत्थे ते हुण चंडा पियां वजदियां ने ते धक्के पे वजदे, फिर मोमन दे मोमन, फिर मोमन दे मोमन। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊ। रसूल कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अगर किसी बंदे उत्ते उहदे मां बाप दोवें या दोवां चों कोई एक नाराज है ते ओह तहज्जुद गुजार भी पिया होवे, हैं? ओह सदके खैरातां करन वाला भी पिया होवे, ओह पंज वक्त दा नमाजी भी पिया होवे, अल्लाह ताला दे नज़दीक सवाए लानत तों ओहदे नसीब च कुछ शै नहीं। जहन्नमी है क्योंकि मां नाराज है या प्यो नाराज है, दे तू या दोवें ही नाराज हुए दे, ते मां प्यो अगे उच्ची आवाज नाल बोलना ते बदतमीजी करना रवाज बन गया, रवाज बन गया।
जो बिल्कुल हराम है, हराम है अपने माँ बाप के सामने ऊंची आवाज में बात करना, अपने माँ बाप की बेइज्जती करना, अपने माँ बाप को झिड़कना, माँ बाप के सामने तल्ख लहजे में गुफ्तगू करना, देखो छोटी गल है। प्यो पुत्र नूं पिया कहिंदा मैं ख्वाब वेखी है कि तेनूं ज़िबा पिया करना, तेरी धौन पिया वढ़ना, अल्लाह दे नां उत्ते तेरी कुर्बानी पिया देना, सोचा तेरी की राय है। ओ सोचे भी ना ते आके जेड़ा हुक्म लभे आ जे अगां करो। रही गल मेरी ते साता जी दुनी इंशाअल्लाह मां साबिरी, मैनू सबर करने वाला पाओगे, मेरे तो वड्डा साबिर कोई नहीं होवेगा। अब्बा जी परेशान ना होवियो। कुरान कहिंदा फलम्मा असलमा दोवें मन गए पुत्र नू तैयार कीता इब्राहिम ने, बीवी नू आख्या तैयार कर मेरे इस्माइल नू, अज मैं इनू मिलान चलना, मिलान मुलाकात करवान चलना, बीवी नू तैयार कर। बीवी ने तैयार कीता, इस्माइल दी उंगली फड़ी ते लैके तुर पै, पिछू शैतान लईन माई साहबा को लाया ते आखन लगा, ओ माई तेनू पता है इब्राहिम तेरे पुत्र नू किथे ले चला है। माई आखन लगी किसी हस्ती नाल मिलान ले चले ने, आखन लगा नहीं नहीं इब्राहिम इस्माइल नू ज़बा करन चला है। माई आखन लगी ओ बुजुर्गा ओ वडेरिया मत मारी गई है तेरी, कदी प्योवां ने भी पुत्रां दे गलियां ते छुरियां चलाईयां ने। आखन लगा इंजे ओनू हुक्म मिलिया ओदे खुदा दा। माई आखन लगी जे खुदा दा हुक्म मिलिया सू फिर ते मैं भी कुर्बान ते मेरी औलाद भी कुर्बान। जे हुक्म खुदा दा मिल गया ते फिर तेरे डंगर दी लोड कोई नहीं, फिर अल्लाह जाने ते असी जानिए प्यो पुत्र भी कुर्बान है, मैं भी कुर्बान होने लई तैयार हाँ, तू सिर्फ पुत्र दी गल पिया करना। शैतान दी दाल कोई ना गली ते फिर जा हजरत इस्माइल नू फड़े उसू ते हजरत इस्माइल नू आखन लगा पता ही अब्बा किथे लैके पिया जांदा ही, किथे लैके पिया जांदा है, अगर तेनू ज़बा करन चले खुदा ने हुक्म दिता सू। हजरत इस्माइल आखन लगे खुदा दा हुक्म है ते मेरे तू वड्डा कोई खुश नसीब है ही जिदी कुर्बानी पिया मंगदा है, और मेरे तू वड्डा फिर कोई खुश नसीब है जिदी कुर्बानी ओ पिया मंगदा है। फिर इब्राहिम दे राह विच रुकावट पा लगा, हजरत इब्राहिम अला नबीए अलैहिस्सलातु वस्सलाम दे सामने डट गया। अल्लाह पाक ने जिबरील नू भेजिया, जा जिबरील इब्राहिम नू आग सत कंकरियां लै ते अल्लाह दा नां लै के ते मार इस लानती नू, हैं और जुमरा उल्ला दे उत्ते सत कंकरियां मारियां उत्थू नसया, जुमरा वस्ता ते आ गया उत्थू नसया, उकबा ते आ गया उत्थू नसया, हैं ऐसे वास्ते अल्लाह ने ओनू भी सुन्नत बना दिता जेड़े आजी जान जाके इत्थे मारन कंकरियां मारन गे कंकरियां। हदीस च आउंदा जदों कंकरियां वजदियां सन ते जमीन च धंस जांदा सी, जिल्लत ते रसवाई दे सिवा नूं कुछ नहीं लभिया। हजरत इब्राहिम नाह ते पहुंचे लैके इस्माइल नूं, जेड़े वेले पहुंच गए तल्लाहु लिल जबीन मत
ਹੱਥੇ ਦੇ ਬਲ ਲਿਟਾ ਲਿਆ ਤੇ ਛੁਰੀ ਅੱਲਾਹ ਅਕਬਰ ਦੇ ਨਾਂ ਦੀ ਫੇਰ ਦਿੱਤੀ। ਛੁਰੀ ਫਿਰਨ ਲੱਗੀ ਤੇ ਆਵਾਜ਼ ਦਿੱਤੀ, ਨਾ ਦੇਈਨਾ ਇਧਰੋਂ ਛੁਰੀ ਫਿਰਨ ਲੱਗੀ, ਛੁਰੀ ਫਿਰਦੀ ਹੈ ਪਈ, ਅੱਲਾ ਆਵਾਜ਼ ਪਿਆ ਦਿੰਦਾ, ਨਾ ਦੇਈਨਾ ਯਾ ਇਬਰਾਹੀਮ, ਓ ਇਬਰਾਹੀਮ ਕਦ ਸੱਦਕ ਤਰ ਰੋਇਆ, ਅਸਾਂ ਜਿਹੜਾ ਖਾਬ ਤੈਨੂੰ ਵਿਖਾਇਆ, ਓ ਇਬਰਾਹੀਮ ਤੂੰ ਤਾਂ ਖਾਬ ਵੀ ਆਪਣਾ ਸੱਚ ਕਰ ਵਿਖਾਇਆ, ਸੱਚ ਕਰ ਵਿਖਾਇਆ ਓ ਇਬਰਾਹੀਮ, ਖਾਬ ਆਪਣਾ ਸੱਚ ਕਰ ਵਿਖਾਇਆ ਓ ਇਬਰਾਹੀਮ, ਆਪਣਾ ਖਾਬ ਸੱਚਾ ਕਰ ਵਿਖਾਇਆ ਓ ਇਬਰਾਹੀਮ। ਕਿਤਨੀ ਵੱਡੀ ਆਜ਼ਮਾਇਸ਼ ਹੈ, ਜਿਹੜੀ ਆਜ਼ਮਾਇਸ਼ ਨੂੰ ਪੂਰਾ ਕਰਨ ਲੱਗਿਆ ਰੱਤੀ ਬਰਾਬਰ ਵੀ ਜੁੰਬਸ਼ ਨਹੀਂ ਆਈ। ਨਾ ਤੇਰਾ ਹੱਥ ਕੰਮਿਆ, ਨਾ ਤੇਰਾ ਦਿਲ ਡੋਲਿਆ, ਕਮਾਲ ਉਹ ਜਿਹੜਾ ਕੁਰਬਾਨ ਹੋਣ ਵਾਸਤੇ ਲੰਮਾ ਪੈ ਗਿਆ, ਨਾ ਉਹ ਬੱਚਾ ਡੋਲਿਆ, ਨਾ ਉਸ ਬੱਚੇ ਦਾ ਜਿਸਮ ਬਿਦਕੇ ਹੈ, ਨਾ ਆਖੇ ਚਾਂਸੂ ਆਏ। ਅੱਲਾ ਫਰਮਾਂਦਾ ਹੈ, ਅਸਾਂ ਇਸਮਾਈਲ ਨੂੰ ਛੁਰੀ ਥਲੂ ਕੱਢ ਕੇ ਤੇ ਜੰਨਤ ਤੂੰ ਇੱਕ ਮੈਂਡਾ ਲਿਆ ਕੇ ਵਫਾ ਦੇਈਨਾ ਬੇਜ਼ਬਹਿਨ ਅਜ਼ੀਮ। ਉਹ ਵੱਡੀ ਕੁਰਬਾਨੀ ਅਸਾਂ ਹੈ ਹਜ਼ਰਤ ਇਬਰਾਹੀਮ ਦੀ ਛੁਰੀ ਥੱਲੇ ਉਹ ਮੈਂਡਾ ਜ਼ਬਾ ਕਰਵਾ ਦਿੱਤਾ। ਕੁਰਬਾਨੀ ਲਈ ਤੇ ਵੱਡੀ, ਦੀਨ ਕੁਰਬਾਨੀ ਮੰਗਦਾ ਜ਼ਰੂਰ ਹੈ ਲੇਕਿਨ ਲੈਂਦਾ ਨਹੀਂ। ਜਦੋਂ ਬੰਦਾ ਤਿਆਰ ਹੋ ਜਾਏ ਨਾ ਉਸ ਕੁਰਬਾਨੀ ਵਾਸਤੇ, ਡੱਟ ਜਾਏ ਔਰ ਪੱਕਾ ਹੋ ਜਾਏ, ਅੱਲਾ ਤਾਲਾ ਫਿਰ ਆਪਣੀ ਰਹਿਮਤ ਦੀਆਂ ਐਸੀਆਂ ਹਵਾਵਾਂ ਚਲਾਉਂਦੇ ਨੇ। ਹੈਂ ਮੈਂ ਯਤਾ ਕਿੱਲਾ ਯਜਅਲਹੁ ਮਖਰਜਾ, ਫਿਰ ਅਸੀਂ ਉਹਦੀ ਰੁਕਾਵਟਾਂ ਦੂਰ ਕਰਨ ਦੀਆਂ ਰਾਵਾਂ ਹਮਵਾਰ ਕਰਦੇ ਨੇ ਆ, ਫਿਰ ਉਹਦੇ ਕੰਮ ਵਿੱਚ ਰੁਕਾਵਟ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦੀ। ਵਾ ਯਰਜ਼ੁਕੁਹੁ ਮਿਨ ਹੈਸੁ ਲਾ ਯਹਤਸਿਬ, ਫਿਰ ਰੋਜ਼ੀਆਂ ਵਹਾਂ ਸੇ ਦੇਤੇ ਹੈ ਜਹਾਂ ਵਹਮ ਓ ਗੁਮਾਨ ਵੀ ਨਹੀਂ ਹੋਤਾ, ਫਿਰ ਕਾਮ ਐਸੇ ਹੱਲ ਕਰਤੇ ਹੈ ਕਿ ਬੰਦੇ ਕੇ ਵਹਮ ਓ ਗੁਮਾਨ ਮੇਂ ਵੀ ਨਹੀਂ ਹੋਤਾ, ਐਸੇ ਉਸਕੀ ਮੁਸ਼ਕਲੇ ਹੱਲ ਕਰਤੇ ਹੈ। ਲੇਕਿਨ ਆਜ਼ਮਾਇਸ਼ੋਂ ਮੇਂ ਕਿਤਨੀ ਬੜੀ ਆਜ਼ਮਾਇਸ਼ ਆਈ ਇਬਰਾਹੀਮ ਪਰ, ਕਿਤਨੀ ਬੜੀ ਆਜ਼ਮਾਇਸ਼ ਆਈ ਹਜ਼ਰਤ ਇਬਰਾਹੀਮ ਆਲਾ ਨਬੀਨਾ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਤੁ ਵਸਲਾਮ ਪਰ, ਲੇਕਿਨ ਡੋਲੇ ਰੱਤੀ ਬਰਾਬਰ ਵੀ ਉਸ ਆਜ਼ਮਾਇਸ਼ ਮੇਂ। ਆਜ ਮਾਲ ਕੀ ਕੁਰਬਾਨੀ ਦੇਣੇ ਸੇ ਲੋਕ ਘਬਰਾਤੇ ਹੈ, ਇਬਰਾਹੀਮ ਨੇ ਬੇਟੇ ਕੀ ਕੁਰਬਾਨੀ ਕੇ ਲੀਏ ਰੱਤੀ ਬਰਾਬਰ ਵੀ ਆਪਣੇ ਅੰਦਰ ਹਰਕਤ ਪੈਦਾ ਨਹੀਂ ਹੋਣੇ ਦਿੱਤੀ। ਪੁੱਤਰ ਦੀ ਕੁਰਬਾਨੀ ਤੇ ਪੁੱਤਰ ਵੀ ਉਹ ਜਿਹੜਾ ਦੁਆਵਾਂ ਨਾਲ ਮੰਗਿਆ, ਪੁੱਤਰ ਕੁਰਬਾਨ ਕਰਨ ਤੋਂ ਇਬਰਾਹੀਮ ਹਟਿਆ ਨਹੀਂ। ਅੱਜ ਮੁਸਲਮਾਨ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਹੈ ਜੰਨਤੀ ਆਖਣ ਵਾਲਾ, ਮੁਹੰਮਦੀ ਆਖਣ ਵਾਲਾ, ਮਾਲ ਦੀ ਕੁਰਬਾਨੀ ਦੇਣ ਲੱਗਿਆ 3600 ਹੁਜਤਾਂ ਤੇ ਤਾਵੀਲਾਂ ਕਾਇਮ ਕਰਦਾ। ਚਾਰ ਬੰਦੇ ਘਰ ਕਮਾਣ ਵਾਲੇ, ਚਾਰੇ ਬੰਦੇ ਸਾਹਿਬੇ ਨਿਸਾਬ ਤੇ ਕੁਰਬਾਨੀ ਚੂਹਾਂ ਦੀ ਇੱਕ, ਪੂਰੇ ਘਰ ਵੱਲੋਂ ਇੱਕ ਦੀ ਕੁਰਬਾਨੀ। ਨਾ ਪਤਾ ਲੱਗਦਾ ਪਿਓ ਦੀ ਹੈ, ਨਾ ਪਤਾ ਲੱਗਦਾ ਪੁੱਤਰ ਇਸ ਦੀ ਹੈ, ਨਾ ਉਸ ਦੀ ਹੈ, ਨਾ ਉਸ ਦੀ ਹੈ, ਨਾ ਉਸ ਦੀ। ਇੱਕ ਬੱਕਰਾ ਤੇ ਚਾਰ ਹਿੱਸੇ, ਇੱਕ ਬੱਕਰਾ ਤੇ ਚਾਰ ਹਿੱਸੇ, ਉਹ ਕਿਹਦੀ ਤਰਫੋਂ ਕੁਰਬਾਨੀ ਹੈ? ਆ ਕੇ ਸਾਰਿਆਂ ਦੀ ਤਰਫੋਂ, ਉਹ ਕਿਸੇ ਇੱਕ ਦੀ ਵੀ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੀ। ਉਹ ਜਿਹੜਾ ਇੱਕ ਬੱਕਰਾ ਚੌਵਾਂ ਦੀ ਤਰਫੋਂ ਹੈ, ਕਿਸੇ ਇੱਕ ਦੀ ਕੁਰਬਾਨੀ ਵੀ ਨਹੀਂ ਹੋਈ, ਸਿਵਾਏ ਗੋਸ਼ਤ ਖਾਣ ਤੋਂ ਕੁਝ ਨਹੀਂ ਲੱਭਿਆ। ਅਗੂ ਗੱਲ ਸਮਝ ਆਉਂਦੀ ਬਈ ਜੇ ਕੋਈ ਨਾ, ਜਿਸ ਜਿਸ ਤੇ ਕੁਰਬਾਨੀ ਵਾਜਬ ਹੈ, ਜੋ ਸਾਹਿਬ ਨਿਸਾਬ ਹੈ, ਸਾਹਿਬ ਨਿਸਾਬ ਕੌਣ ਹੈ?
जिदे कोल कुछ सोना भी है, कुछ पैसे भी ने, कुछ होर चीजा भी ने, वो सारिया मिला के 52.5 तोले चांदी की कीमत जिन्ना माल उहदे कोल है, तकरीबन अजकल 52.5 तोले चांदी 90,000 की होगी, 85-90,000 की होगी। 85-90,000 की मालीयत का मालिक है तो उहदे ते कुरबानी वाजब। अमूमन घरों में औरतों के पास इतना सोना होता है, हूं तो 1 तोला सोना 2.5 लाख का, अद्धा तोला 1.25 लाख का, नाल कोई 5-7-4-2-4 हज़ार 5 हज़ार रुपया मालियत भी है, नाल कोई और फालतू चीजा भी ने। औरत ते भी कुर्बानी वाजब है, मर्द ते भी कुर्बानी वाजब है, साहिब निसाब है। पुत्र पिया कमांदा है पिया 40-50 हज़ार रुपया पिया कमांदा है, कुछ जोड़े असू, कुछ तनखा लैके रनिंग भी पिया चलता है, कुछ जोड़े असू, कोई 1-1.25 लाख उन्हें भी जोड़े है, उसे भी कुर्बानी वाजब है। लेकिन 4 बंदे 1 कुर्बानी करन और 4 विचों कोई 1 दी तरफों मुख्तस नहीं, को 5,000 उन्हें दिता है, को 5,000 उन्हें दिता है, को 10,000 उन्हें दिता है, को 7,000 उन्हें दिता है, 1 बकरा ले है पूरे घर अलू कुर्बान पिया होया है, जाओ मसला पूछ लियो जाके, वो तो किसी 1 दी भी कुर्बानी नहीं हुई। यहां से कोई 1 मुख्तस करे ना, बाप है, बाप है, साहिबे माल है, तो जी बाप अपनी तरफ रुपया दे, चलो प्यो दी हो गई है, पुत्रा दी कुर्बानी उन्होंने जिम्मा। लेकिन इतने तो यह हिसाब है कि पता ही कोई नहीं किधे अलू है, कुर्बानी करते हुए दिल डोलता है, कुर्बानी करते हुए 3600 सवालात जेन में आते हैं, जवाबात जेन में आते हैं, हीलो हुज्जत से काम लेता है मुसलमान, अजीब मुसलमान। इन दिनों में अगर कोई बामुश्किल कुर्बानी करता है तो उसे करनी चाहिए, क्योंकि इस कुर्बानी की वजह से अल्लाह ताला पता नहीं कितने मसाइल हल कर दे, कितने मसाइल हल कर दे। अब एक बंदा उसने 4-5 लाख रुपया उधार देना, लेकिन 5-7 लाख लेना भी है, 2-4 लाख पास भी है, अब उसने ये मसला कहीं से सुन लिया कि जो मकरूज हो उस पर कुर्बानी नहीं, वो अपनी तो ही मुतमिन होया कि मेरे ते कर्जा है 5 लाख का, मैं कुर्बानी नहीं दे, पूरा मसला नहीं समझा, एक जुज अपने आस्ते कट ले असू, वो उसे तो ही पक्का कि मेरे ते कुर्बानी कोई नहीं। अल्लाह के बंदो, हदीस में आता है, इमाम अल-अंबिया फरमाते हैं, कुर्बानी के दिनों में कुर्बानी से बढ़कर कोई अमल अल्लाह के यहां कोई नहीं। अपनी बेटी सैयदा फातिमा तो जहरा रजी अल्लाह ताला अनहा से मेरे नबी ने फरमाया, फातिमा अपनी कुर्बानी जब अली ज़िबा करने लगे ना तो कुर्बानी के पास खड़ी रहा कर, उसके खून का पहला कतरा जमीन पे बाद में गिरता है, अल्लाह ताला सारे गुनाह माफ कर देते हैं। हजरत फातिमा रजी अल्लाह ताला अन्हा फरमाती हैं, या रसूल अल्लाह ये फजीलत हम अहले बैत के लिए है या तमाम मुसलमानों के लिए? आपने फरमाया सारे मुसलमानों के लिए, सबके लिए, सबके लिए। अल्लाह ताला ने जिस कदर माल दिया है उस कदर अपनी हिम्मत के साथ, अपनी ताकत के साथ कुर्बानी करनी चाहिए, हिम्मत और ताकत के साथ करनी चाहिए। वो हिम्मत कितनी है मैं नहीं जानता, आपके मुतालिक आप नहीं जानते, मेरे मुतालिक, लेकिन जिसने दिया है वो सब जानता है, जिसने दिया है, जिसको दिया है वो जानता है। ये याद रखिएगा, तकरीबन
जो मिडिल क्लास तबका है उनमें भी अक्सरियत औरतें जो घरों में हैं उन पर कुर्बानियां वाजिब होती हैं, जिनके पास सोना होता है, जिनके पास सोना है, जिनके पास कुछ पैसे हैं। और अगर कोई औरत ये कहे कि मैं कहां से कुर्बानी करूं, मेरे पास तो कुछ है ही नहीं, सोना है तो सही तुम्हारे पास, बेचो इसको, बेचकर कुर्बानी करो। कुर्बानी जो वाजिब है वो तो करनी करनी है। नंबर दो, एक मसला गर्दश में है, हर साल फिर वो नया होता है, फिर वो नया होता है, फिर वो नया होता है। कट्टे दी कुर्बानी होती है कि नहीं? वो खुदा दा ना, जे पूरा साल कट्टा खांदे हो, पूरा साल मझां दे दुध पींदे हो, पूरा साल मझ दा ही दुध लब लब के लींदे हो, इन्हां दिनां दे विच उहनूं की हो जांदा भाई? और जो सूफी कट्टे की कुर्बानी पे बहस करते हैं उन्हें फतावा सनाया पढ़ना चाहिए। मौलाना सनाउल्लाह अमृतसरी रहमतुल्लाह अलैह का फतावा सनाया पढ़िए, उसके अंदर खुद उन्होंने फतवा दिया कि बहीमत अनाम के अंदर भैंस और भैंसा मौजूद है, ये गाय की किस्म है, ये गाय की एक किस्म है। और अगर दलील को ये दे कि नबी अलैहिस्सलाम ने नहीं किया, भाई ये अरब की जमीन का जानवर ही नहीं, ये अरब की जमीन का जानवर ही नहीं, ये तो इन इलाकों का जानवर है और छुपाया है, घरेलू जानवर है। अगर इसी बात को सामने रखें तो फिर नबी अलैहिस्सलाम ने तो भैंस का दूध नहीं पिया, तू इंज पीना जिमें तरसिया उन्हें, फिर नबी अलैहिस्सलाम ने तो कट्टे का गोश्त नहीं खाया, तुम तो खाते हो। लिहाजा कट्टे की कुर्बानी बिल्कुल जायज है, जिस तरह गाय और बैल की कुर्बानी जायज है, इसी तरह छोटी कट्टे की कुर्बानी, भैंस की कुर्बानी जायज है। बात समझ आ रही है कि नहीं? नंबर दो, एक नया एक टोला है जिसे कोई नया लुच तलने का हर वक्त स्वाद रहता है, वो नया लुच तलता है, उसकी मजबूरी है कि कुर्बानी चार दिन है, ये भी एक मसला। हालांकि तमाम सहाबा और तमाम बड़े आइम्मा फुकाहा के नजदीक तीन दिन कुर्बानी है, दस ज़िलहज्जा, 11 और 12 की मगरिब तक, तीन दिन कुर्बानी के हैं। चौथे दिन की कुर्बानी बिल्कुल कोई नहीं है, बिल्कुल कोई नहीं है। जुबैर बिन मोतम की रिवायत, जो दो संदों से एक ही रिवायत दो संदों से, सुवैद बिन अब्दुल अजीज वाली सनद और सुलेमान बिन मूसा वाली सनद के साथ जो पेश करते हैं, याद रखें इन पर मुहद्दिसीन की जरा मौजूद है। बाद ने लिखा है जुबैर बिन मोतम वाली रिवायत के बारे में कि यह रिवायत सही नहीं है। इन रावियों के बारे में लिखा है, किसी ने लिखा मुतकल्लम फी है, किसी ने लिखा कज़्ज़ाब है, किसी ने लिखा वज़्ज़ा है, हदीसें गढ़ने वाला, किसी ने कुछ लिखा, और एक ने तो लिखा कि इसमें एक रावी है जिसने 60 मर्तबा निकाय मुता किया, जिना किया। तो ऐसी रिवायतें दलील के तौर पर पेश करना जायज नहीं है। मैंने 10 साल पहले भी चैलेंज दिया था, आज भी वही चैलेंज दे रहा हूं। एक रिवायत, सिर्फ एक रिवायत, सिर्फ एक सही और मुतवातर, सिर्फ एक रिवायत सही हो, मुतवातर हो, चौथे दिन की कुर्बानी की पेश करो। खुदा की कसम चौथे दिन कुर्बानी मैं खुद करूंगा, ना खंजर उठेगा ना तलवार इनसे, ये बाजू मेरे आजमाए हुए हैं, है ही कोई नहीं, है ही कोई नहीं।
बुखारी में 3 दिन कुर्बानी, मुस्लिम में 3 दिन कुर्बानी, ये सही हैन में 3 दिन कुर्बानी है, सही हैन में दिखा दो। इमाम बुखारी ने 3 दिन की कुर्बानी का बाप बांधा, इमाम मुस्लिम ने 3 दिन की कुर्बानी वाली रिवायत नकल की है, चौथे दिन की कुर्बानी का ना इमाम बुखारी कायल है, ना मुस्लिम कायल है, ना इमाम तिर्मिज़ी कायल है, ना कोई और कायल है, कोई कायल नहीं है। ये बात भी ज़हन में रखिएगा, कुर्बानी कितने दिन है? सारे बोलो, 3 दिन कुर्बानी है, चौथे दिन की कुर्बानी कोई नहीं। और कट्टे की कुर्बानी बगैर किसी झिझक के बिल्कुल सही है, जिस तरह गाय बैल की कुर्बानी, इसी तरह भैंस भैंसे की कुर्बानी इसी तरह जायज है और हकीकत पर मबनी है। बाकी कुर्बानी के हिस्सों में मसले आप सुनते रहते हैं, कुर्बानी का जानवर जाहरी और ऐसे ऐब से पाक होना चाहिए जो ऐब उसकी खूबसूरती और उसकी कीमत को कम ना करता हो। किसी कुर्बानी के जानवर का सिंग टूट गया, अगर वो सिंग ऊपर वाला खौल है जो हार्ड होता है सख्त होता है वो टूटा है और नीचे वाला जो वो सही है तो कुर्बानी जायज है, कोई मसला नहीं। अगर किसी जानवर का कान काटा हुआ है या दरमियान में से चिरा हुआ है कोई मसला नहीं। 3 हिस्से कान है, चौथाई हिस्सा कान का टुकड़ा कटा हुआ है कोई मसला नहीं। अगर पूरा कान या आधा कान से जायद कटा हुआ है तो फिर जायज नहीं। समझ आ रही है? इसी तरह अगर किसी जानवर की टांग में कोई मसला है, कोई चोट आ गई है, लंगड़ापन इतना जायद है कि वो कुर्बान गाह तक नहीं जा सकता तो कुर्बानी जायज नहीं। अगर हल्का सा है और चलता फिरता ठीक है, कोई दवाई दारू के साथ ठीक हो सकता है तो कुर्बानी जायज है। समझ आ गई है बात? कुर्बानी के जानवर के जो हिस्से हैं उनमें एहतियात बड़ी जरूरी है, उनमें एहतियात बड़ी जरूरी है। समझ आ गई है बात? 7 हिस्सेदार, उनमें शिरक करने वाला कोई ना हो, मुशरक कोई ना हो, बिदती कोई ना हो। समझ आ गई है बात? इसी तरह इज्तेनाब की हद तक इज्तेनाब करना चाहिए उन लोगों से भी जिनका पैसा मशकूक हो, जिनका पैसा मशकूक हो, जिन्होंने विरासत के हिस्से खाए हैं उनसे भी इज्तेनाब करो, जिनका पैसा जो है मशकूक है सूदी है उनसे भी इज्तेनाब करो, जिनका पैसा जो है वो रिश्वत की मद में है उनसे इज्तेनाब करो। ठीक है, तो ये चीजें कुर्बानी को खूबसूरत बनाती हैं कि आदमी सोच समझ के परख के जो है वो जानवर खरीदते वक्त भी और हिस्से डालते वक्त भी। और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब कुर्बानी का जानवर खरीदने लगो अपनी ताकत के मुताबिक कोशिश करो अच्छा फरबा पला हुआ जानवर खरीदने की, इसलिए कि कयामत के दिन पुल सिरात पर तुम्हारी सवारियां हैं ये जानवर, पुल सिरात पर सवारियां हैं ये जानवर, सवारियों का काम करता। इसी तरह रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कयामत के दिन कुर्बानी के जानवर को उसकी खाल बालों समेत खुरों समेत सींगों समेत अल्लाह के सामने पेश किया जाएगा। कुर्बानी के जानवर के जिस्म पर जितने बाल हैं उसके बराबर जिसने इखलास के साथ लिल्लाहियत के साथ कुर्बानी की है, जितने बाल उस जानवर के जिस्म पर मौजूद हैं उतनी नेकियां अल्लाह अता फरमाएगा। और भेड़ दुम्बा इसके जितने रेशे हैं ऊन के उस मिकदार पर नेकियां अल्लाह अता फरमाएगा। और ये उसकी रहमत है कि वो एक नेकी के बदले 10-10 नेकियां अता कर, ये तो उसकी रहमत है, ये इसको उसका फजल है। और तीसरी बड़ी अहम बात है कि कुर्बानी के जानवर के गोश्त का क्या किया जाए। कुरान करीम में कुर्बानी के गोश्त के बारे में जो हुक्म मिलता है वो ये मिलता है कि खाओ खाओ,
मस्कीनों को भी खिलाओ, रिश्तेदारों को भी खिलाओ जी, खुद भी खाओ, मसाकीन गुराबा को भी खिलाओ और अपने रिश्तेदारों को भी खिलाओ। तो मालूम हुआ कि कुर्बानी के जानवर का गोश्त खाना भी चाहिए, खिलाना भी चाहिए। अब नए नए ट्रेंड ये भी हैं कि ऐड चली है, ऐड कि हम जो ऑनलाइन कुर्बानी, आपने सिर्फ ऑनलाइन पैसे भेजने हैं, हम आपके हिस्से की कुर्बानी कर देंगे, हम फलां ट्रस्ट से जो है फलां इलाके में काम कर रहे हैं, फलां इलाके में काम कर रहे हैं, ठीक है। ऐसी कुर्बानियों से बचना चाहिए, ऐसी कुर्बानियों से बचना चाहिए। वो कौन है, उनके साथ हिस्सेदार कौन है, वो कहां लगाते हैं, कैसे लगाते हैं, ठीक है, इज्तनाब करना चाहिए। दूसरा एक फरीक है, उसने अपनी तरफ से एक निसाब और एक तरीका वजा किया कि वड्डा गोश्त सारा तकसीम कर दो, छोटा सारा फ्रिज रख दो। ये भी एक है जी, दो कुर्बानियां कीतियां ने, एक वड्डा ते एक छोटा, ते वड्डा सारा ही वंड दिता है, ते छोटा सारा ही फ्रिज रख छड़िया। खुश रवे रहमान भी ते राजी रवे शैतान भी। इन्ना लिल्लाहे व इन्ना इलैहि राजिऊन। ये कोई गोश्त खोर पेटू बंदा सी, कुर्बानी नाले दा तलक छलक कोई नहीं सी, गोश्त उन्हें खाना सी, उन्हें भर लिया, अल्लाह अल्लाह खैर सल्ला। वड्डे गोश्त नाल की है ते छोटे नाल की है, छोटे गोश्त नाल बीमारियां नहीं लगदियां, बीमारियां ते सेहतां किहदी तरफों ने, ओ बोलो अल्लाह दी तरफों। इस वास्ते ये चीजा ना करया करो, ये होछे ते लालची लोगों की निशानी होंदी है, साहेब ईमान की निशानी नहीं होंदी। ये जेड़ी भी कुर्बानी करे उहदे विचों बराबर बराबर ईमानदारी नाल, वैसे वो रख लवे सारा रख लवे, लेकिन खूबसूरती ते औला दर्जा है वे, अफजल तरीन दर्जा है वे कि उहदे विचों हिस्सा बनावे एक, ते अपने हाथी गरीबां नूं दे। अच्छा बसा औकात असी इस तरह का भी ट्रेंड है कि इड्डा इड्डा बना के ना, वो 25-30-40 और निक्कियां निक्कियां चुपटियां जिहियां बना के एक एक देनी, उहदे नालों 10 बंदियां नूं दे लो, इतना इतना जरूर गुरबा नूं दियो कि वह एक वक्त की हांडी बना लैन, इतना जरूर दियो। जरूरी नहीं, जरूरी नहीं, हाँ दोस्तों को जिस तरह देते हैं, खुद फैसला कर ले बंदा, किसी यार नूं देन लगे ते आंदा होर पा यार ही मेरा, होर पा और यार ही मेरा की आखेदा, ते जेड़ा जान लगा किसी मस्कीन दे घर, चल ठीक है दे आ, इंज ना कर। सबसे पहला हक अपने मोहल्ले के गुराबा का है, उससे भी पहला हक अपने मोहल्ले में अपने अजीज रिश्तेदारों का है जी, उनको दो, वो इतना दो, दो घर घट कर लो, इन्ना दियो कि वो एक वक्त का खाना बना लें। समझ आई है बात, मुसाफिरों को या साइलीन आते हैं, चलो उनको भी दो, गुराबा को दो, कुछ अपने लिए खाने के लिए रखो, कोई तकसीम कर दो। अल्लाह ताला हम तकसीम क्यों करते हैं कि उन मुसलमानों को भी अपनी इस खुशी में शरीक कर लें जिन बिचारों ने कुर्बानी नहीं दी, और जो कुर्बानी दे सकता है फिर कुर्बानी नहीं देता, कुर्बानी वाजिब है फिर नहीं देता, कोई तावीले बना बैठा है, कोई अपनी तरफ से हीलो हुज्जत करे बैठा है। इमाम अल-अंबिया अहमद मुज्तबा मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ऐसा बदनसीब हमारी ईदगाह में ना आए, ओ साडे पीछे ईद पढ़न ना आवे, जिनू माल प्यारा है, माल जिनू माल प्यारा है, जेड़ा कुर्बानी नहीं प्या करदा, कर करन जोगा अल्लाह ने ताकत दिती सी, नहीं प्या करदा, ओ साडी ईदगाह आले पासे ना आवे, हमारी तरफ ना आए वो जी। तो मालूम हुआ कि कुर्बानी करना अल्लाह के यहां बहुत बड़ा अमल है, और कुर्बानी का जानवर उसे मोहब्बत से खरीदना, पैसे लान लगे हैं, बसा औकात कुर्बानी का जानवर बच्चों की फरमाइश पे खरीदा जाता है, छोटा
बड़ा एक हिस्सा डाल लिया, पैसे सी, साहिबे माल सी, छोटा लियासू पुत्रां दे कहनते बच्चियां दे कहनते दिल नहीं मनदा। तो ऐसी कुर्बानी जो दिल ना मानता हो, किसी की फरमाइश पे ली हो, वो अल्लाह के यहां कबूल नहीं होती। या ले लिया कुर्बानी दा जानवर ते ओनू नमैश वास्ते टोरिया, तू जू टोरिया गली गली महले महले ते लोकां नू खलार खलार के पिया दसदा आ 1.5 लाख दा लिया जे वेखो, हां आ 1.5 लाख दा लिया जे, आ 1 लाख फलाने दा लिया जे, आ इन्ने दा लिया जे, चेक ते करो, वेखो इहदी चाल वेखो, इहदी टोर वेखो, ए रियाकारी ते नमायश वास्ते ले असू। ऐसी कुर्बानी भी अल्लाह दे हां कोई अजरों सवाब ते कबूलीयत दा दर्जा नहीं रखदी, जिदे विच मुसलमानां नू वहाना ते साड़ना ते जतलाना मकसूद होवे, ऐसी कुर्बानी भी अल्लाह दे हां कबूल नहीं होंदी। इस वास्ते कुर्बानी करनी है ते अल्लाह दी रजा वास्ते करनी है, लिल्लाहियत लई करनी है। और कोशिश करो कि अगर बंदा कर सकता है तो वो जरूर करे, ताकि अल्लाह ताला इस कुर्बानी दी वजह तो मेरे मुआमलात नू अल्लाह बेहतर कर दे, मेरियां परेशानियां नू अल्लाह दूर कर दे। तो जुमेरात को ईद उल अजहा है, जुमेरात को जी ईद की नमाज का टाइम, दो टाइम मैं आपके सामने रखता हूँ, जो टाइम आप अपना हाथ ऊपर करके जो तजवीज़ ज़्यादा होगी उस पर अमल करेंगे। गर्मी चूंकि बहुत ज़्यादा होती है तो एक टाइम 6 बजे का, एक 6:30 बजे का। जो साथी कहते हैं 6 बजे ईद की नमाज खड़ी हो जाए वो हाथ खड़ा कर दें, जो कहते हैं 6:30 बजे खड़ी कर दें वो हाथ खड़ा कर दें। दोबारा कर लेने हैं, तुझे मैंने भुलेखे जी पा छड़े, जो कहते हैं 6 बजे वो हाथ खड़ा करें, 6:30 वाले हाथ खड़ा करें। चलें जी इंशाल्लाह ईद उल अजहा की नमाज पूरे 6:30 बजे अदा की जाएगी, पूरे 6 बजे बयान शुरू होगा, 6:30 बजे ईद उल अजहा की नमाज खड़ी हो जाएगी।